ये वोल्टास का एसी है जिस पे बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रहा है कुछ चीज़ टकराने का। ये स्पेसिफिकेशन और मॉडल नंबर है एसी का। ये आवाज़ सुनिए जो आ रहा है इस एसी से। इसके लिए पूरा कवर खोल लिया, ड्रेन ट्रे खोल लिया और ये देखिए क्या प्रॉब्लम है जिसके कारण ये आवाज़ आ रहा है। ये ब्लोअर का जॉइंट टूट चुका है। ये जॉइंट इस तरह से ब्लोअर में लगा हुआ होता है जो टूट चुका है। ये दूसरे साइड का है, साफ्ट है। ये मैंने नया ब्लोअर निकाल लिया। नया ब्लोअर कुछ इस तरीके का होता है। ये जो पर्टिकुलर ब्लोअर है ये 2 mm छोटा है इस ओल्ड ब्लोअर से। नया ब्लोअर लगाने से पहले पूरा धो लेंगे और जो ये निचला बुश होता है यहाँ पे ग्रीस करना ज़रूरी है। उसके बाद जहाँ पर ग्रीस किया था उस साइड पतला साफ्ट लगा देंगे और हल्का सा फ्री प्लेट चेक कर लेंगे। हमारे पास जो इस यूनिट पे ब्लोअर मोटर लगा हुआ है उसका साफ्ट लंबा है। एडजस्ट कर सकते हैं ब्लोअर को, जिस कारण ये छोटा ब्लोअर भी आसानी से लग गया। इसके बाद मोटर सेट करेंगे, ब्लोअर सेट करेंगे और स्क्रू टाइट करके इसे मूवमेंट चेक कर लेंगे, घुमा के देख लेंगे कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहा है। ये एसी पूरी तरीके से खुला हुआ था तो इसके अच्छी तरीके से क्लीनिंग कर दी गई है। कॉइल को अच्छे से क्लीन कर लिया गया है और अब इसे वापस जिस तरह से खोला गया था उस तरीके से इंस्टॉल कर रहे हैं और स्क्रू वापस टाइट कर देना है। ब्लोअर लगने के बाद अब इसे पीसीबी सेट करेंगे एक खाली जगह पे। ये हल्के से पंखे का वायर टकरा रहा था ब्लोअर फैन का, तो इसे संभाल के लगाना है, वायर टूटे या ख़राब ना हो। उसके बाद ये इस यूनिट में जैक यहाँ पर लगा हुआ था, ये वाइट वाला दिख रहा है वो, तो इसे यहाँ पे कनेक्ट करना है। ये कनेक्ट हो गया। अब ये 2 स्क्रू, एक यहाँ और एक यहाँ, ये टाइट करना है। पीसीबी कसने के बाद इसके ऊपर का कवर लगा लेंगे, वायर मेंटेन कर लेंगे। ये वायर यहाँ पे, बाकी यहाँ से नीचे निकल गया। कवर लगाने के बाद मिलता हूँ। कैप के ऊपर 2 स्क्रू है, एक ये और एक ये कस लेंगे। ये रूम टेम्परेचर सेंसर जो बाद में लगेगा और ये कॉपर सेंसर जो इस मॉडल पे यहाँ पे लग रहा है और ये जो 2 अर्थिंग के वायर हैं वो यहाँ पे स्क्रू से टाइट हो जाएंगे। ये इस तरह से लगेंगे मोटर, एक यहाँ एक यहाँ। दोनों मोटर सेट होने के बाद ये जो मोटर है निचला, ये ऐसा अंदर जाना चाहिए। उसके बाद इस साइड से ये पिन से डैमेज ना हो इस तरीके से ये ड्रेन ट्रे सेट करना है। ये ड्रेन अच्छे से बैठ गया और अब ये जो सेंसर वाला वायर है ये ऐसा ऊपर से होते हुए यहाँ पे इस तरह ऐसा ऊपर से होते हुए जाके यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। ये इस तरीके से ये बाद में टैप से चिपक जाएगा। ये प्लेट इस तरह से लॉक है, ये लॉक अंदर जाएगा और ये यहाँ से इसे नीचे से स्क्रू से कर देंगे। अब इस एसी को दीवार में हैंग करके कवर पैक करके, यह बहुत पुराना एसी हो गया जिस कारण से इसका पाइप मुड़ नहीं रहा था, तो इसे हल्का सा गर्म करके मोड़ना पड़ा। यहाँ फोटो में पाइप पिंच हो गया ऐसा दिख रहा है पर ये पिंच नहीं हुआ है, ये परफेक्ट है चलने के लिए। पाइप कनेक्ट करके वैक्यूम करके गैस रिलीज़ किया और उसके बाद लीकेज चेक कर रहे हैं। लीकेज चेक करने के बाद यूनिट को पूरी तरीके से पैक कर दिया गया और उसके बाद अब आवाज़ सुन सकते हैं, कोई आवाज़ नहीं है। ये वोल्टास का 5 स्टार रेटेड मॉडल था।